नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल फार्मा संज्ञान में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे whooping कफ के बारे में कि जो काली खांसी होती है उसके क्या क्या कारण होते हैं, क्या उसके लक्षण होते हैं और डॉक्टर के द्वारा ऐसे पेशेंट को क्या क्या दवाई या मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं whooping कफ के बारे में। दोस्तों, जो whooping कफ होता है यह एक प्रकार का इन्फेक्शन डिसीज है। इन्फेक्शन डिसीज यह कम्युनिकेबल होता है। कम्युनिकेबल डिसीज मतलब यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट हो जाता है। मतलब कोई किसी व्यक्ति को whooping कफ है और उसके संपर्क में कोई स्वस्थ व्यक्ति आता है तो उसके संपर्क में आने से ही यह रोग उस व्यक्ति में ट्रांसमिट हो जाता है, जिसको कम्युनिकेबल डिसीज बोलते हैं। दोस्तों, जिसमें खांसते वक्त काफी ज्यादा कफ आता है और व्यक्ति को सांस लेते समय हुफिंग की आवाज सुनाई देती है। जब व्यक्ति सांस लेता है तो उसके मुख से जो साउंड है वो साए साए या हुफिंग की आवाज आती है। दोस्तों, अगर इसके सिम्टम्स की बात करें तो उसके दो टाइप्स के सिम्टम्स होते हैं, जिसे प्री प्रॉक्सिमल स्टेज और प्रॉक्सिमल स्टेज कहते हैं। प्री प्रॉक्सिमल स्टेज, इसमें कुछ सिम्टम्स इस प्रकार दिखाई देते हैं, जैसे पेशेंट को कफ एंड कोल्ड, व्यक्ति को सर्दी जुकाम है, सर्दी जुकाम के साथ साथ अगला जो सिम्टम्स है वो है फीवर, व्यक्ति को फीवर है, या फिर में ऑकर वॉमिटिंग, या फिर व्यक्ति को खांसते समय उल्टियां हो रही हैं। ये कुछ प्री प्रॉक्सिमल स्टेज के सिम्टम्स होते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं प्रॉक्सिमल स्टेज। प्रॉक्सिमल स्टेज है वो whooping कफ की काफी डेंजरस स्टेज होती है। दोस्तों, इसके दौरान सीवियर अटैक ऑफ कफ, व्यक्ति को जो सिम्टम्स दिखाई देते हैं वो है खांसी के दौरान दौरे पड़ना। व्यक्ति को इतनी तेज खांसी आती है कि उसको खांसते खांसते व्यक्ति को दौरे पड़ जाते हैं। या फिर साइनोसिस, साइनोसिस व्यक्ति को इतनी तेज खांसी आती है कि उसका खांसते खांसते जो बॉडी है वो नीली पड़ जाती है। दोस्तों, और इसका जो अगला लक्षण है वो है डिस्पोनिया। डिस्पोनिया, जिसमें सांस लेने में व्यक्ति को बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, उसे घुटन सी महसूस होती है। और दोस्तों, इसका जो अगला सिम्टम्स है वो है वॉमिटिंग आफ्टर अटैक, मतलब उसको खांसते खांसते उल्टी होने लगती हैं। ये कुछ इसके सिम्टम्स हैं। और दोस्तों, इसका जो अगला सिम्टम्स है वो है थिक म्यूकस कम्स आउट ड्यूरिंग कफ, खांसी में गाढ़ा बलगम आना, मतलब उसको खांसी के साथ का उसका जो म्यूकस है वो बहुत ज्यादा गाढ़ा आता है। दोस्तों, और इसका जो अगला सिम्टम्स है वो है अटैक कैन बी सेवरल नंबर्स, मतलब खांसी का दौरा बार बार पड़ना। व्यक्ति को खांसी बार बार आती है दिन में और उसको कई बार खांसी के दौरान दौरे पड़ जाते हैं। और इसका अगला जो सिम्टम्स है वो है इट्स यूजुअली ऑकर्स एट नाइट। दोस्तों, जो whooping कफ होती है वो दिन में तो नॉर्मल रहती है और रात्रि के दौरान नाइट में इतनी तेज खांसी आती है कि व्यक्ति सो भी नहीं पाता और खांसकर खांसी रात को इतनी तेज हो जाती है। ये कुछ इसके सिम्टम्स होते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इसकी ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले ऐसे पेशेंट को कोई भी ठंडी चीज या फिर ज्यादा तली भुनी चीज नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, इस दौरान व्यक्ति को जो दूध है वो दूध नहीं पीना चाहिए। दूध में चाय पत्ती लगाकर ही उसको पीना चाहिए। नॉर्मल दूध ऐसे पेशेंट को बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं मेडिसिन के बारे में। तो इसमें जो एक एडल्ट व्यक्ति को मेडिसिन दी जाती है वो सबसे पहले टैबलेट्स है अजीथ्रोमाइसिन, जो टैबलेट आपको मार्केट में AG 500 mg के नाम से आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये टैबलेट्स ऐसे पेशेंट को सुबह शाम, अगर अजीथ्रोमाइसिन 250 mg की टैबलेट्स है तो आप सुबह शाम दे सकते हो,
और एजी 500 mg की टैबलेट्स है तो दिन में एक बार ये टैबलेट्स ऐसे पेशेंट को दी जाती है दोस्तों। और इसी के साथ उसको टैबलेट ओमनाकोर्टिल 10 mg, ओमनाकोर्टिल 10 mg की जो टैबलेट्स है वो ऐसे पेशेंट को सुबह शाम खाना खाने के बाद दी जाती है। और टैबलेट मोन्टेक एलसी, जिसमें मोन्टेलुकास्ट एंड लीवोसिट्राजिन पाया जाता है, ये टैबलेट्स भी ऐसे पेशेंट को सुबह शाम दी जाती है। और इसी के साथ उसको बहुत ज़्यादा हुपिंग कफ है, मतलब प्रॉक्सिमल स्टेज में हुपिंग कफ है, तो ऐसे पेशेंट को इंजेक्शन अमोक्सिक्लेव, जिसमें अमोक्सिक्लेव 1.2 ग्राम, जिसमें अमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवोनेट पाया जाता है, ये इंजेक्शन पर डे एक इंजेक्शन 2 से 3 दिन तक ऐसे पेशेंट को लगाया जाता है दोस्तों। इसी के साथ उस पेशेंट को सिरप एम्ब्रोडिल डी, जिसमें डेक्सोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरफेनरामाइन मैलेट होता है, ये ऐसे पेशेंट को 10 ml सुबह और 10 ml शाम को खाना खाने के बाद ऐसे पेशेंट को दिया जाता है दोस्तों। ये कुछ ट्रीटमेंट था जो हुपिंग कफ के दौरान ऐसे पेशेंट को डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है दोस्तों। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने YouTube चैनल फार्मा संज्ञान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।